हमने मटन भुना गोश्त, गरम गरम मज़ेदार, साथ में सैलड है, प्याज, मिर्ची, नींबू, साथ में तंदूरी रोटी भी है। हम तंदूरी रोटी ऐसे खाते हैं। रोटी भी बहुत गर्म है फ्रेंड्स। मस्त, थोड़ा स्पाइसी है लेकिन बढ़िया। जायका बहुत अच्छा, फ्लेवर बहुत अच्छा रहा। गर्म है इसलिए धीरे धीरे खाओ फ्रेंड। साथ में एक सिरके वाली प्याज भी ले लो। अचार है लेकिन लूँगा नहीं। तीखा भी उतना ही है जितना होना चाहिए, बहुत ज़्यादा तीखा नहीं है, थोड़ा स्पाइस है और उसका फ्लेवर आ रहा है। बस गरम बहुत ज़्यादा है। एक बार ऑर्डर दिया बस, थैंक यू। ये रायता मंगवाया, दही जो है ना इसके अंदर कर्ड, वो खट्टी नहीं है, मतलब अभी मैंने इसमें नमक नहीं मिलाया, बढ़िया रहता। हाँ वही एयरपोर्ट 25 मिनट से मैं 4 बजे भी निकली तो आराम से पहुंच जाते वो हमारे गाँव तो कथा है। चिकन शीको बोल दी कि एक्चुअली ऑर्डर ले लो। ये भी तो खाली ऑर्डर देने के लिए